ये ग्रीन गार्लिक और मिर्ची का अचार अगर आपने एक बार ट्राई कर लिया ना तो आपको मजा आ जाएगा। सबसे पहले ग्रीन गार्लिक को साफ करके बारीक बारीक काट लेना। उसके बाद में मिर्ची को साफ करके बारीक बारीक काट लेना। उसके बाद में एक बाउल के अंदर दोनों को ऐड करना और इसका मसाला रेडी करेंगे। उसके लिए कुछ मसाले लिए मैंने। साबुत मसाले को हल्का रोस्ट करने के बाद इसको दरदरा कूट लेना। उसके बाद में मसाला इस ग्रीन गार्लिक के अंदर ऐड करना, साथ में नमक, अमचूर और गर्मा गर्म तेल ऐड करना। उसके बाद में नींबू निचोड़ लेना इसके अंदर। और ये खटमीठी चटपटी जो चटनी बनेगी ना भाई साहब, पराठों के साथ, चावल के साथ खाइए, लजीज एंड शानदार होने वाली। एक बार मेरे कहने से रेसिपी ट्राई करना और मुझे फॉलो करना।